नमस्कार साथियों। ये जो आप देख रहे हैं ये बोल्ट एक्सपेलर है, 9 बोल्ट एक्सपेलर। ये हमारे यहाँ से करीब 15-20 किलोमीटर दूर एक भाई का लगा हुआ है। इनके यहाँ 2 9 बोल्ट के एक्सपेलर लगे हुए हैं और आप इस वाले एक्सपेलर में देख सकते हैं ये इसका चैम्बर बॉडी कह सकते हैं। ये इसका चैम्बर है 9 बोल्ट एक्सपेलर का, जो पत्ती चैम्बर जैसे हम कई बार बताते हैं कि जो पत्तियों से जो चैम्बर बनाया जाता है वो एक-एक पत्ती ये रखी जाती है और पत्ती की गैपिंग रखने के लिए 2 पत्तियों के बीच में इसको ये पत्ती कहते हैं बेसिकली। और ऐसी रिंग वाली मशीन हमारी में केज बार होती है और इन पत्तियों के बीच में गैपिंग के लिए एक स्ट्रिप डाली जाती है पतली सी लोहे की। ये देखिए आप।